हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी A55 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी A55 5G फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आप लोग जो है यहाँ पर गैलरी में जो वीडियोस है गाइस, अगर उन वीडियोस का भी साउंड आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है, अगर आप लोग जो कुछ सॉन्ग्स वगैरह प्ले करते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर देख सकते सॉन्ग्स को यहाँ पर प्ले कर रहा हूँ और यहाँ पर अगर मैं साउंड को फुल कर दूंगा तो देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी जो साउंड नहीं आ रहा है। आप लोग देख पा रहे होंगे साउंड यहाँ पर से काम नहीं कर रहा है। साउंड फुल करने से भी यहाँ पर जो है साउंड नहीं आ रहा है, म्यूट हो चुका है साउंड। गैलरी का, कॉल का, सबका साउंड आना बंद हो चुका है। तो कैसे आप लोग इस साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा म्यूट ऑल साउंड्स का। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन होगा गाइस तो आपके फ़ोन में कुछ भी साउंड नहीं आएगा। कॉल का हो, मैसेज का हो, नोटिफिकेशन, रिंगटन, उसके बाद गैलरी का, गेम्स का, कुछ भी साउंड आना बंद हो जाएगा। आपका स्पीकर पूरा कट हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिंपली इस ऑप्शन को बंद कर देंगे। क्लिक करते ही बंद हो जाएगा और आपका जो साउंड है वो आपके फ़ोन में फिर से आने लग जाएगा। तो यहाँ पर से आपको सिर्फ इस ऑप्शन को ध्यान में रखना है और इसको बंद करके रखना है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी A55 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।